अच्छा वो क्या नाम है उसका, साहू अपना क्या नाम था, साईराम, कौन सा साहू क्या नाम उसका जो अपने आता है, नीरज नीरज साहू सर। साहू, नीरज साहू इज देयर और नॉट इन द क्लास, नीरज साहू आ रहा है कि नहीं आ रहा क्लास में, तो नो सर, रेगुलरली नहीं आ रहा कि आज ही नहीं है। राम अच्छा रेगुलरली देखते नहीं आ रहा है ना, केशव तो आ रहा है अभी, केशव तो अभी पिछले मीटिंग में भी था। ओके और कोई बच्चा जो रेगुलर नहीं आ रहा है, ऐसा कोई है कि ऐसा रेगुलरली नॉट कमिंग? सही राम हैं। हाँ, ईशांत बच्चा है जो रेगुलर नहीं आ रहा, और राम अच्छा शर्मा इधर, अरे अजी लेटेस्ट स्टार्ट प्रेजेंटिंग क्रोम टैब क्लासेस देयर व्हाइट बोर्ड क्रिएट न्यू आई नीड टेक्स्ट इनकमिंग ओके सो लेट अस बिगिन व्हाट वी वर डिस्कसिंग, प्रॉब्लम्स पब्लिक अकाउंटिंग एडजस्टमेंट्स और कैलकुलेशंस। एट द टाइम ऑफ एडमिशन इट विजिबल टू ऑल ऑफ यू? राम यस सर। नाउ फर्स्ट प्रॉब्लम वी हैव टू डिस्कस दैट इज द कैलकुलेशन ऑफ न्यू एंड सैक्रिफाइसिंग रेशियो। दिस इज द टॉपिक कैलकुलेशन ऑफ न्यू एंड सैक्रिफाइसिंग रेशियो। Now, before going for this, let us understand new ratio here means, what is the meaning of new ratio? The ratio in which partners will share profits and losses in future after the admission of a partner. Is clear? This is the new ratio. The ratio in which the partners will share profits and losses in future after the admission of a partner. Okay. So, new ratio is equal to here in this chapter. New ratio is equal to old ratio minus sacrifice. Sometimes maybe gain also. In few problems we can get gain. Sacrifice of the gain, you know. Mainly it's sacrifice here. So, is it clear? Old ratio minus sacrifice or gain. Sacrifice here in the chapter of admission, it's a sacrifice.
Now, sacrificing ratio, this we have discussed already. The ratio in which old or existing partners sacrifice a share of their profit in favor of a new partner. In favor of a new partner. Okay, it is clear meaning of sacrificing ratio. Sairam, the ratio in which Sairam, am I audible? Yes, sir. The ratio in which old or existing partners sacrifice a share of their profit in favor of a new partner or incoming partner. Okay, sacrificing ratio. Equal to old ratio or old share minus new share or new ratio. No. Old ratio minus new ratio or old share minus new share. This is the formula. Is it clear to all of you? Right on. Yes, sir. So now we have to discuss different situations in which we have to find out sacrificing ratio and new ratio. Na? The first condition is that if new partner takes his share from old partners in their old profit sharing ratio. This is the first condition. If new partner takes his share from old partners in their old profit sharing ratio. Identity kya hai iski? How will we identify that we have to use this situation? Nothing is given. That how much shares old partners are giving. Nothing is mentioned. No? Simply we are given like that. For example, A and B are partners. In a firm sharing profits and losses the ratio of three ratio two. They admitted C as a partner for right answer. Calculate new and sacrificing ratio. Is it visible to all of you? Hey, Ram. Yes, sir. So
this is the example that A and B are partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of 3:2. So the partners, all partners are A and B, and their profit sharing ratio was 3:2. This was their profit sharing ratio. C is the new partner for 2/10. He is admitted for this share. Okay, so nothing is mentioned that how is C is taking his share from A and B. कितना कितना ले रहा share A और B से, कुछ दिया नहीं है question में. यानी कुछ दिया नहीं कि old partners कितना कितना share दे रहे हैं. It means that we have to assume that old partners are sacrificing their share in favor of new partner in their old ratio. Sairam, am I audible? Yes, sir. आपको समझ में आ रहा है जो बता रहा हूँ? आपको सिर्फ इतना दिया कि old partner का old ratio इतना है और new partner आया इतने share के लिए. उसके बाद कुछ दिया नहीं है. How the new partner is taking his share? Or how the old partners are giving their share, nothing is given. It is assumed that old partners are giving their share in their old ratio in favor of new partner. Means old partners are sacrificing their share in their old ratio. Is it clear? Yes, sir. In this condition, sacrificing ratio will be 3:2. Old ratio will be sacrificing ratio. You know, in this condition, old ratio will be the sacrificing ratio because they are sacrificing in their old ratio. So new ratio, how to calculate new ratio? In this condition, we have to assume, let us assume that total share is 1. This we have to assume. Total share is 1. This 1 is to be shared among all the partners. So what to do? 1 minus new partner share. ये करना आपको. 1 minus new partner share. It clear? 1 minus new partner share. Because total share is 1. So 1 minus new partner share. So here, C is the new partner. So 1 minus C share. 1 minus how much share is 2/10 is equal to what will be left? Kitna bachega? 8/10 4/5 या 8/10 1 minus 2/10 is equal to kitna bacha? 8/10 karte hain, hai na? 8/10 this is left. 1 minus new partner share, that is 8/10. अब इसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशो से. तो एस न्यू शेयर इज इक्वल टू एट बाई टेन इंटू फाइव बाई थ्री फाइव बाई सॉरी थ्री बाई फाइव ओल्ड शेयर इज 3/5 है ना. 8/10 इंटू 3/5 इट मीन्स 24/50 है ना. This new share is 24/50. This new share is equal to 8/10 into 2/5 is equal to 16/50. सर इसको 4/5 भी तो बाद में कर लेना. हाँ वो तुझे जो करना वो कर लेना, अभी समझ ले पहले, है ना. 4/5 भी करोगे तो एक ही बात है. तो अभी जो कर रहे हैं वो समझ ले पहले, ठीक है. C share is given that is given already given how much 2/10. अब इसको भी 50 बनाना है, इसमें भी इक्वल करना है. इसको 50 बनाना तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप इसको? नीचे 50 आना है तो दोनों जगह 5/5 से मल्टीप्लाई करिए. इंटू 5/5 है ना, इंटू 5/5 तो इक्वल टू हो जाएगा ये इतना 10/50 आ गया.
क्या रेशो आ गया, अब देखो आप यहाँ कैसे कर लेते हैं। 94:16:10 अब आप इसको छोटा कर लो जितना करना है, 2 से डिवाइड हो रहा है ना, 2 से डिवाइड किया तो कितना आ गया, इक्वल टू 12 24 28 16 and 25 10। दिस इज द न्यू रेशो 12 8 5, ये न्यू रेशो आ गया सही राम, ये क्लियर। हाँ भाई किसको नहीं समझ में, बताओ न्यू रेशो इज दिस। और सैक्रिफाइसिंग रेशो तो क्या बताया इस कंडीशन में, सैक्रिफाइसिंग रेशो मतलब होगा इसमें ओल्ड रेशो दैट इज 3:2, निकालने की जरूरत नहीं, निकाल के देखोगे तो वही देख सकते हैं हम लोग अभी, न्यू रेशो सॉरी ओल्ड रेशो विल बी द सैक्रिफाइसिंग रेशो बिकॉज ओल्ड पार्टनर्स आर सैक्रिफाइसिंग देयर शेयर इन फॉर देयर ओल्ड रेशो। हाँ भाई कुछ बोलो क्या हुआ, समझ में आया नहीं आया क्या हुआ सही राम, किसको नहीं आया वो बताओ, ये वेरीफाई करना है कि आपको सैक्रिफाइसिंग रेशो ही आएगा 3:2, देखो चेक करके देखते हैं, सैक्रिफाइसिंग रेशो का फॉर्मूला बोलो, सैक्रिफाइसिंग रेशो इक्वल टू क्या हो गया, किसी को नहीं पता है सर, ओल्ड रेशो माइनस न्यू रेशो, ठीक है दिस इज द फॉर्मूला। आप देखिए किसका सैक्रिफाइस निकालेंगे, तीनों का कि ए और बी का, सैक्रिफाइस किसने किया इसमें, सारे पार्टनर्स ने, एबीसी ने कि ए और बी ने, ओनली ओल्ड पार्टनर सैक्रिफाइस, न्यू पार्टनर को तो मिल ही रहा है वो क्यों सैक्रिफाइस करेगा, तो ए सैक्रिफाइस इज इक्वल टू ओल्ड ओल्ड रेशो माइनस न्यू रेशो, व्हाट इज द ओल्ड रेशो 3/5 है ना, माइनस न्यू रेशो ऑफ ए 12/25 एलसीएम निकालो कितना आएगा 25, ठीक है एलसीएम कितना आ जाएगा सही राम, किसी का नहीं आया अभी तक 25 आएगा ना, तो कितना आएगा 15 माइनस 12 इज इक्वल टू 3/25, इसका सैक्रिफाइस आ गया 3/25, ठीक है देखो 20 सैक्रिफाइस इज इक्वल टू 2/5 माइनस कितना न्यू रेशो उसका 8/25, ठीक है इक्वल टू एलसीएम वही 25 आएगा तो आ गया 10 माइनस 8 इक्वल टू 2/25, 25 को हटा दीजिए इसमें से तो सैक्रिफाइसिंग रेशो क्या आ गया, सैक्रिफाइसिंग रेशो इज इक्वल टू 3:2, इसे जो पहले बताया था वही आ गया 3:2, तो आप निकालेंगे तब भी उतना ही आएगा, नहीं निकालेंगे तो इस कंडीशन में आप निकालने की जरूरत नहीं है, ओल्ड रेशो विल बी द सैक्रिफाइसिंग रेशो, तो वी हैव टू फाइंड आउट न्यू रेशो, ठीक है सही राम। यस सर, अब आप एक क्वेश्चन लिखो सारे लोग, नोट वन क्वेश्चन, एक्स एंड वाई आर पार्टनर्स, एक्स एंड वाई आर पार्टनर्स, इन ए फर्म शेयरिंग प्रॉफिट्स एंड लॉसेस इन द रेशो ऑफ 1:1, दे एडमिटेड
said for they admitted that for 1/6 year. ठीक है. Find out you and sacrificing ratio. Find out new and sacrificing ratio. Solve करिए आप लोग सारे. Sairam, X and Y partner. It is on the screen. You can read it from here. No, they admitted Z for 1/6 year. Find out because nothing is given. How the Z is taking his share from X and Y? Calculate. All of each one of you have to calculate. सबको निकालना अपना अपना. बताएगा नहीं कोई पहले मैं पूछूंगा बताएगा. ओके आ गया क्या अंजलि मिश्रा बताओ. अंजलि मिश्रा आ रहे थे. हेलो हेलो. हाँ जी ओके. क्या अंजलि मिश्रा राम सर मेरा न्यू रेशियो 1:1 आ रहा है. तीनों का आएगा ना न्यू रेशियो. तीन का क्या आएगा 1:1:1. न्यू रेशियो तीनों का आएगा ना सबको मिला के तभी तो न्यू रेशियो बनेगा. ओके नो प्रॉब्लम. अंजलि के बाद कौन बताएगा. पार्थ का हमारा. पार्थ आपका कितना आया. पार्थ बताओ. पार्थ आ रही देर. यस सर. हाँ क्या है बताओ. सर 1:1:1. ओके सिद्धार्थ कितना आया. सिद्धार्थ सिद्धार्थ है क्या. सिद्धार्थ ओके. अनुराग कितना है तुम्हारा. अनुराग हाँ जी. अनुराग सर मेरा 5:2. हाँ जी 5:5:2.
Okay, now let us solve. See, let us check. And those who could not calculate, they understand. They try to understand, right? So what do we assume? That total share is 1. And what we have to do here in this question, 1 minus... ना अभी बताया था ना आपको क्या करते हैं लोग, वन माइनस न्यू पार्टनर शेयर, दिस वी हैव टू डू, है ना? दिस इज द फर्स्ट स्टेप इन दिस सिचुएशन, है ना? इस वाली कंडीशन में ये पहला स्टेप है, वन माइनस न्यू पार्टनर शेयर, एंड न्यू पार्टनर इज हू हियर, न्यू पार्टनर इज जेड, है ना? एंड जेड शेयर इज हाउ मच, वन माइनस 1/6 से द शेयर ऑफ जेड, इतना ही है ना? समझ में आ रहा है सबको? देखो 1 - 1/6, इज इट क्लियर अंजलि? यस सर। अंजलि मिश्रा? हां यस सर। व्हाट विल कम 6, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 1 से, 6 बन जा 6 माइनस 1 तो 5 इज 5/6 बचेगा, कितना बचेगा आप करके देखो, वहां 5/6 बचा। अभी बोलो दिस इज 5/6 और नॉट? यस सर। अब इसका इफेक्ट क्या हो रहा है समझिए, टोटल शेयर क्या बताया, फॉर्म वन होता है, दिस वन विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग एन नंबर ऑफ पार्टनर, जितने पार्टनर्स आएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 50 तक जितने आएंगे सब में वो वन ही शेयर होगा। अब वन में से आपने माइनस कर दिया न्यू पार्टनर का शेयर, तो एक 5/6 क्या है, व्हाट इज दिस 5/6? How many partners are there now, including new partner? Three. New partner is Jed, है ना? Jed share is 1/6, तो 1 में से हमने 1/6 हटा दिया, बच गया 5/6, किसका बचा? Remaining partners A and X and Y. Very good. So this 5/6 is the share of old partners X and Y. तो इन इस जो बचे हुए share है उसको उनके old ratio बांट दो, क्योंकि ratio तो नया आ जाएगा उनका, old ratio क्या है उनका equal है, है ना? So this 5/6 will be distributed among old partners in their old ratio. So we will get new share. So X new share is equal to 5/6 into this old share was kitna? 1/2. 1/2. Na? 1/2. 1/2. LCM kitna gaya? 12. Kitna yes, LCM? Sir. LCM लेंगे तो 12 आएगा, 12 तो 6 2 12 एंड 2 5 10, है ना? 10 माइनस 2 5 10, 5 बन जा 5, ठीक है? आप वहां करके देखो पेपर पे, आपको ज्यादा अच्छे से कर पाएंगे आप, इतना कीवर्ड है उसको हो नहीं पाता इसमें, क्या बच गया फिर? 5/12, है ना? 5/12 ये बचा, इतना समझ में आया सबको? अंजलि ठीक yes, है? अब दूसरे का करो वैसे ही सेम, सेकंड पार्टनर कौन है? 22 न्यू शेयर, 22 न्यू शेयर इज इक्वल टू 5/6, तो कॉमन है दोनों के लिए, 5/6 इंटू 1/2 दैट इज आल्सो कॉमन, ओल्ड शेयर इज इक्वल, तो सेम आएगा 10 माइनस 5 इज इक्वल टू 5/12, ठीक है? दोनों का आ गया। अब सी का कुछ मल्टीप्लाई नहीं करना होता, सी का तो आपको दिया हुआ है, सी का न्यू शेयर या ओल्ड शेयर एक ही बात है, सी शेयर कितना है आपको, उसका तो न्यू शेयर ऑलरेडी हमारे पास वही रहेगा जो अभी दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो सी शेयर इज हाउ मच, 1/6 है, इसमें कुछ नहीं करना, बस इसको बराबर करना है, क्योंकि इन सब में नीचे 12 आ रहा है तो इसमें भी नीचे 12 आना है, तो कोई ऐसा डिजिट ढूंढो जिससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 12 आ जाएगा, कैसे मल्टीप्लाई करेंगे पूछे करेंगे तो ना, तो जितने से नीचे करोगे उतने से ऊपर करोगे, तो 2/2 ना, 2/2 किया तो हो गया 2/12, ठीक है? फिर क्लियर? यस सर। तो अब ये न्यू रेशो आ गया आपका, क्या आ गया न्यू रेशो? 5:5:2, सॉरी 5:5:2, ये तो न्यू रेशो आ गया। और सैक्रिफाइसिंग रेशो तो क्या होगा इस कंडीशन में, क्या बताया आपको? सैक्रिफाइसिंग वही आएगा, निकालने की जरूरत नहीं है, 1:1 जो ओल्ड रेशो होता है वही इस कंडीशन में सैक्रिफाइसिंग रेशो होता है, 1:1 आप निकाल के देखोगे तब भी यही निकलेगा 1:1, ठीक है? ओके सर।
This is the first condition where old partners sacrifice their share of profit in favor of new partner in their old profit sharing ratio. हमको कैसे मालूम चलेगा? हमको कुछ दिया नहीं रहेगा क्वेश्चन में कि हाउ आर द न्यू पार्टनर सैक्रीफाइसिंग ओल्ड पार्टनर सैक्रीफाइसिंग और हाउ इज द न्यू पार्टनर टेकिंग हिज शेयर फ्रॉम ओल्ड पार्टनर्स, है ना. इट मींस दैट दे आर सैक्रीफाइसिंग इन देयर ओल्ड रेशियो. ठीक है, आप सेकंड कंडीशन लिखो इसकी. ये तो वन कंडीशन हुई ना, कंडीशन नंबर वन है शायद, वन लिखा था मैंने ऊपर. हाँ, न्यू पार्टनर टेक्स हिज शेयर फ्रॉम ओल्ड पार्टनर्स इन देयर ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. अब सेकंड कंडीशन है, इफ न्यू पार्टनर टेक्स हिज शेयर फ्रॉम ओल्ड पार्टनर्स इक्वली. ठीक है, इफ न्यू पार्टनर टेक्स हिज शेयर फ्रॉम ओल्ड पार्टनर्स इक्वली, what are the steps? First, calculate each partner's sacrifice. Calculate each partner's sacrifice by dividing new partner's share the number of old partners. पहले चीज है ना, तो क्या करेंगे, पहले आपको करना ये है, न्यू पार्टनर शेयर देख लीजिए इसको, न्यू पार्टनर शेयर डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ ओल्ड पार्टनर्स इज इक्वल टू ईच पार्टनर सैक्रिफाइस. इससे हर एक पार्टनर का सैक्रिफाइस आ जाएगा, है ना. एंड सैक्रिफाइस न्यू रेशो निकालने के लिए क्या करोगे, न्यू रेशो इज इक्वल टू ओल्ड रेशो माइनस सैक्रिफाइस. ये जो सैक्रिफाइस निकाला आपने उसको ओल्ड रेशो से माइनस कर दीजिए तो न्यू रेशो आ जाएगा. क्लियर? ठीक है, देखो देखते हैं एग्जाम्पल. राम एंड श्याम आर पार्टनर्स, राम एंड श्याम आर पार्टनर्स इन द रेशो ऑफ 3:2. मोहन इज एडमिटेड इन द फर्म फॉर 1/6 शेयर विच ही टेक्स इक्वली from Ram and Sam. Is it visible to all of you? Hey Ram. Yes sir. Find out new and sacrificing this. कंडीशन में सैक्रिफाइसिंग रेशो बराबर आएगा, इक्वल आएगा दोनों पार्टनर्स का ना, क्योंकि किस रेशो में सैक्रिफाइस कर रहे हैं इक्वली, तो सैक्रिफाइसिंग रेशो हमेशा इक्वल आएगा. जैसे आप देखो इसमें करना क्या बताया मैंने आपको, यहाँ देखो क्या लिखा आपको, न्यू पार्टनर शेयर, न्यू पार्टनर कौन से, इसमें श्याम मोहन है, सॉरी मोहन इज द न्यू पार्टनर और मोहन का शेयर कितना है 1/6. ठीक है, मोहन शेयर इज 1/6 डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ ओल्ड पार्टनर, नंबर ऑफ ओल्ड पार्टनर कितना है 2 है. 1/6 डिवाइडेड बाई 2 लिखिए आप उसको, 1/6 डिवाइडेड बाई 2. ठीक है,
वन बाई सिक्स डिवाइडेड बाई टू, कितना बचेगा? इक्वल टू आ जाएगा वन बाई ट्वेल्व। वन बाई सिक्स इंटू वन बाई टू करिए, डिवाइड कर लो था, इंटू कर दीजिए, वन बाई सिक्स इंटू वन बाई टू। सही राम? हाँ भाई बोलो, समझ में आया क्या? सही राम? यस सर। वन बाई सिक्स डिवाइडेड बाई वन बाई टू, इसका मतलब ऐसे लिख सकते हो आप इसको, वन बाई सिक्स इंटू वन बाई टू, है ना? वन बाई टू क्या हो गया? बिकॉज नंबर ऑफ ओल्ड पार्टनर्स इज टू, एंड वन बाई सिक्स क्या हो गया? बिकॉज न्यू पार्टनर्स शेयर इज वन बाई सिक्स, वो कितना आ गया? वन बाई ट्वेल्व। वन बाई ट्वेल्व क्या आ गया? सेक्रीफाइस ऑफ ईच पार्टनर, ईच पार्टनर जो ओल्ड पार्टनर है उनमें हर एक का सेक्रीफाइस कितना आ गया? वन बाई ट्वेल्व। ठीक है, मतलब क्या हुआ? काम का सेक्रीफाइस कितना आया? काम कितना सेक्रीफाइस कर रहा? वन बाई ट्वेल्व, है ना? श्याम का सेक्रीफाइस कितना आया? इसका भी सेक्रीफाइस आएगा वन बाई ट्वेल्व। इसका मतलब क्या हो गया? सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या आ गया? वन इज टू वन। सेक्रीफाइसिंग रेशियो तो वन इज टू वन आ जाएगा, पता है ना, बराबर आएगा दोनों का। आप न्यू रेशियो निकालेंगे, टर्म्स न्यू शेयर इक्वल टू क्या फॉर्मूला? ओल्ड शेयर, ओल्ड शेयर उसका है कितना? थ्री बाई फाइव, थ्री बाई फाइव माइनस सेक्रीफाइस, सेक्रीफाइस कितना हर एक का? वन बाई ट्वेल्व है। थ्री बाई फाइव माइनस वन बाई ट्वेल्व इज इक्वल टू, एलसीएम निकालो, सिक्सटी आ गया, है ना? थ्री बाई फाइव माइनस वन बाई ट्वेल्व, एलसीएम सिक्सटी आया, तो बारह पंद्रह साहब थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स माइनस कितना आएगा? पांच, फाइव इज इक्वल टू थर्टी वन बाई सिक्सटी। ठीक है, क्या रहा है ना? सही राम निकाल के देखना आप लोग, श्याम का आएगा न्यू शेयर टू बाई फाइव माइनस वन बाई ट्वेल्व, अगेन एलसीएम सिक्सटी, सिक्सटी ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ट्वेंटी फोर माइनस फाइव इक्वल टू नाइनटीन बाई सिक्सटी, न्यू शेयर आ गया नाइनटीन बाई सिक्सटी। और मोहन का तो हमको दिया है, उसको निकालने की जरूरत नहीं है। वन शेयर इज इक्वल टू दिया है आपको कितना? वन बाई सिक्स है, बस इसमें सिक्सटी लाना है नीचे, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे? टेन से, दोनों जगह टेन से करिए, टेन बाई टेन इक्वल टू हो जाएगा इसका ना, टेन बाई सिक्सटी। न्यू रेशो विल बी थर्टी वन इज टू नाइनटीन इज टू टेन, देखो सिक्सटी हो रहा है क्या? राम ये सिक्सटी हो गया ना? हाँ भाई, साई राम? यस सर। हो गया क्लियर? यस सर। नाउ वी आर स्टॉपिंग, वी विल कंटिन्यू विद दिस टॉपिक इन द नेक्स्ट क्लास ऑल्सो, टाइम इज ओवर, सो आई एम स्टॉपिंग प्रेजेंटिंग, कमिंग बैक टू द क्लास। साई राम। सो टू कंडीशंस वी ट्राई टू डिस्कस, फर्स्ट इन विच न्यू पार्टनर टेक्स हिज शेयर फ्रॉम ओल्ड पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो, एंड सेकेंड वेयर न्यू पार्टनर टेक्स हिज शेयर फ्रॉम ओल्ड पार्टनर्स इक्वली। वी विल सॉल्व मोर प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू दीज टॉपिक्स। ओके, नाउ यू कैन लीव, टाइम इज ओवर।